सारे हजरात बैज की कुर्सी थी, अल्लाह खुश रखे। सारे आने वाले हजरात ने बहुत बहुत शुक्रिया, फिर बिलखसूस इनका वेलफेयर सोसाइटी की तरफ सारे आने वाले हजरात ने बहुत बहुत शुक्रिया। मेहमान ने आने तो पहले बयान करने तो पहले मैं मुअज्जिज अपने समाजी कारकुन मोहम्मद सलीम साहब ने सामने गुजारिश करना कि चंद एक जरूरी गलत उसने सामने कर गए। सलीम साहब, एस डी ओ साहब स्टेज पे आवा जो اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے تا میں اپنے وڈے پراؤں ہاں اپنے لیڈر ہاں خوش آمدید آنا جڑا ساڑے کو قیمتی وقت کن کے آئیں تے اس تو بعد جڑے پرا عزیز مہمان اس نال آئیں انہوں نے شکریہ ادا کرنے ہاں تے بعد اپنے گرائی نے شکریہ ادا کرنے ہاں جڑا ایتھے آن کے ساڑی ਮਹਿਫਲਾ ਰੌਣਕ ਬਖਸ਼ੀ ਨੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਮੀਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕੀਮਤੀ ਅਹਿਸਾਸ ਆਸਾ ਦਿੱਤਾ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਫ ਸ਼ਫਾਫ ਪਾਣੀ ਨਾ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਆਖਸੋ ਯਾਰ ਇਹ ਭਰਾ ਵੀ ਆਖਸ ਅਤੇ ਲੀਡਰ ਵੀ ਆਖਸ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਅਗੇ ਆਪਣੇ ਗ੍ਰਾਂ ਨੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਮਾਂ ਨੇ ਬਾਰੇ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਸਾਂ। ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ 15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਗ੍ਰਾਂ ਇਸ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਖਾਸ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਨਾਲ ਕਬਰਸਤਾਨ ਨਾ ਰੋਡ ਹੈ, ਇਸ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਮਸਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲਣ ਨਾ ਕੋਈ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇਸ ਨਾਲ ਜਲਦ ਜਲਦ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਓ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲ ਸਕੂਲ ਹੈ, ਵੇਖੋ ਗ੍ਰਾਂ ਨੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗ੍ਰਾਂ ਆਬਾਦੀ ਨੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਗ੍ਰਾਂ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾ ਸਕੂਲ ਆਈਏ ਨਾ ਜਾਤਕਾ ਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਪੁਲੀਆਂ ਆਏ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਹਾਦਸਾਤ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਇਹ 4-5 ਪੁਲੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੋਣ ਅਤੇ ਇਸ ਨੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਜੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਗ੍ਰਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਹਟੋਕ ਹੋਣ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੈਸ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋਣ, ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ ਹਕੂਮਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮਹਿਰੂਮ ਕੀਤੇ ਰੱਖੇ ਇਹ ਡੇਰਾ ਜਾਤਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ, ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਦਾਣਾ ਪੀ ਲੇ ਜੀ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸਾਂ ਦਾਣੀ ਵੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਜਲਦੀ ਹੋਵਾਂਜੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਸੀ। ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਬੰਦਾ ਵਾਂ, ਗਲਾ ਛਲਾ ਤਾਂ ਮਾਤੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀਆਂ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਕਹਿਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਓ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਤੇ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿ ਸਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਹੈ ਵਾਂ। ਅਤੇ ਵੋਟਾਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਵੋਟਾਂ ਪੀਟੀਆਈਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਪੂਰੇ ਛਿਨ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਬੰਦੇ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇ ਰਾਏ ਹੋਣ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਨੇ, ਸਮਝੋ ਪੂਰੇ ਛਿਨ ਕੇ ਪੇਟੇ ਆਈਆਂ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਅਤੇ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਆਏ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨੇ ਦਾਅਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਰ ਕੇ ਨਾ ਤਰਿਆ ਸੀਟਾਂ ਨੇ ਚਾਹਵਾਂ ਨੇ ਪਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦਾ ਦਿਖਾਵੇ ਨਾ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਖਤਮ ਕਰਨਾ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਲੀਮ ਸਾਹਿਬ ਚੰਦ ਇੱਕ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀਏ,
देखो इस प्रोग्राम ने बुनियादी तौर पर जड़ी कोशिश की थी है शिनका वेलफेयर सोसाइटी, मैं उस सारे टीम ने तरफों और पूरे गिराए वाले ने तरफों सारे आने वाले मेहमान अजी मुश्ताक मीर साहब, मलक अमीन साहब और बाकी सारे हजरात मरहबा वेलकम। देखो जेड़े जेड़े जरूरी मसाइल है सलीम साहब तुसे सामने रखे, चार चीज़ा बुनियादी मलक साहब, चार चीज़ा बुनियादी गिराए की जरूरत है इस वक्त। अगर इस तवज्जो हो तो गिराए की दिलचस्पी और गिराए की तवज्जो मजीद हासिल करने का सबब है। जिस तरह देखो बुनियादी तौर पर रोड है सन, जिस वक्त इस रोड की तामीर दोबारा होनी है, पुरानी पुलिया जगह छोड़ के इस तरह तामीर होए, हर आए दिन एक पुली खराब होनी है जिसकी वजह तो सैकड़े हादसात होने। इन हादसात में जिम्मेदार बुनियादी तौर पर पुलिया ठीक करने की जरूरत है। नंबर दो निकासी आब न मसले, कब्रिस्तान वाला रास्ता नाले उसके अंदर पानी ने कोई सूरत नहीं। ये छोटे मोटे काम अल्हम्दुलिल्लाह शिनका वेलफेयर भी कर रही है, बाकी शिनके ने हजरात भी अपनी मदद आप तहत छोटे छोटे काम कर रहे हैं, लेकिन ये वो काम ऐसी जिक्र कर रहे हैं जेड़े आपस अपनी मदद आपने तहत नहीं हो सकने, बाजाबता तौर पर उस वैसी मंजूरी और ग्रांट की जरूरत है। और इस निकासी का सिलसिला ये मामूली नहीं, ये बहुत बड़ा पेचीदा मसला है, इस वैसे पूरी खसूसी तवज्जो जरूरत है। देखो इस शिनकी ने बहुत बड़ी आबादी है, इस आबादी ने सिलसिले जरूरियतें सामने रख के एमरजेंसी कोई हेल्थ सेंटर, मामूली डिस्पेंसरी, अस्पताल शिनकी ने अंदर सरकारी सतह कोई भी नहीं, कम से कम कोई छोटा जहा निज़ाम होवे, डिस्पेंसरी होवे, कोई हेल्थ सेंटर होवे, अस्पताल होवे, ताकि ग्राएं ने एमरजेंसी सूरत मसाइल हल हो सको। इस तो हट के इस रोड से हादसा कसरत नाल होने, ग्राएं ने साथियों का मुतालबा ये कि इस रोड से हाईवे तो जंप मंजूर करवाए वजुन, ताकि रोज बरोज हादसा के अंदर कंट्रोल हो सके, रोड डबल होए पे तेज रफ्तारी की वजह तो कसरत नाल अफराद जाया होने, हादसा होने, परेशानी तो बचने ने बेहतर हाल ही कि जंप की वजुन। मैं एक दफा फिर सारे मेहमान और तुसा सारे शिनके ने अहबाब आने वाले ने वेलफेयर ने तरफों खुश आमदेद शुक्रिया अदा करना। इस तो बाद में हाजी साहब मुश्ताक साहब दावत देना और तुसे सामने अपनी गुजारिशात पेश कर। मेहमान ग्रामी ये शिनका गांव के मुअज्जिन, अस्सलाम वालेकुम। शिनका गांव में फिल्ट्रेशन प्लांट तो पहले भी मौजूद था, लेकिन गरीब आदमी की पहुंच से दूर है। 30 रुपया पर बॉटल फरोख्त की जा रही है, और अगर आजकल के महंगाई के दौर में ये गरीब आदमी पानी भी खरीदना शुरू कर दे तो मेरे ख़्याल में उसको दो वक्त की रोटी अपने बच्चों को नहीं खिला सकता। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए शिनका के मुअज़्ज़िज़ीन, शिनका वेलफेयर सोसाइटी, सईद खान, बाबर खान, दमसाज खान, लियाकत खान, नवाज़ खान और सलीम खान ने, इन सब दोस्तों ने ये दरख्वास्त की थी, और मलिक साहब आपका शुक्रिया कि आपने हमारी दरख्वास्त पर शिनका के लिए ये फिल्ट्रेशन प्लांट की मंजूरी दी, लगवा दिया और आज इसका इफ्तिताह भी कर दिया। बाकी शिनका के मसाइल तो बहुत हैं, मैं जो कि वाइस चेयरमैन रहा हूं, मैंने अपने वाइस चेयरमैनी के दौरान कोशिश की कि जितना काम मैं यासीन के लिए या बाकी गांव के लिए करूं, उससे ज़्यादा मैं या शिनका के लिए भी करूं, क्योंकि शिनका के लोगों ने मुझे वोट दिया था। ये पीटीआई का गढ़ है मलिक साहब, ये वो गाँव है जहाँ से पीटीआई अक्सरियत से जीती है, और आपको भी अक्सरियत से यहाँ वोट मिले हैं, और मुझे भी इन्होंने जितवाया था, इसलिए मैं जब तक जिंदा हूँ इंशाल्लाह इनके लिए हर महाज पर इनकी जो भी ज़रूरियात हैं उनके लिए कोशिश करता रहूँगा। बिजली के मसाइल कुछ ऑलरेडी पहले ही हल कर दिए गए हैं, बाकी 8-9 जगह का सर्वे हुआ है, इंशाल्लाह वो भी हल कर देंगे। जहाँ तक पानी की निकासी का ताल्लुक है,
कब्रिस्तान वाला रोड जो है इस नाले पर तकरीबन 20 लाख रुपए का खर्चा है। मैंने इसका हाइड्रोलिक सर्वे करवाया था, चूँकि यूनियन कौंसिल की चेयरमैन ख़त्म हो गई, बल्दियाती निज़ाम ख़त्म हो गया, इस वजह से हम ये काम नहीं कर सके। जहाँ तक मेन रोड जो है इस पर चार पुलियाँ बैठी हुई हैं, पांचवी पुली जो है इमरजेंसी में ख़राब हुई थी, मलिक साहब आपके मेहरबानी से चीफ इंजीनियर मेंटेनेंस एंड रिपेयर जो लाहौर में, उनसे बात की थी रियाजुद्दीन साहब से, तो उन्होंने एक पुली तो इमरजेंसी में डीसी साहब की मुदाखलत से रिपेयर कर दी थी। चार पुलियों का एस्टीमेट गया हुआ है और मैं मुसलसल चीफ इंजीनियर मेंटेनेंस एंड रिपेयर पंजाब हाईवे लाहौर से रबते में हूँ, इंशाल्लाह वो चार पुलियाँ भी हम रिपेयर करवाएंगे। गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल की अपग्रेडेशन के लिए मलिक साहब आपकी दफ्तर से लेटर लिखकर उसकी एवेल्यूएशन करवाई गई थी, उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गए थे जो कि लाहौर से उसकी मंजूरी नहीं हो सकी, क्योंकि वहाँ 5 कनाल जगह चाहिए थी, हेड मिस्ट्रेस ने सिर्फ 3 कनाल 12 मरले लिखकर भेज दिया, हालांकि वो जगह 5 कनाल से ज़्यादा है, आबादी देह में है, जिसका कोई इंतकाल वगैरह तो नहीं है, इस वजह से वो। दूसरी बात ये थी कि वहाँ क्लास की जो तादाद थी वो हेड मिस्ट्रेस ने 30 की बजाय 26 लिखकर भेज दी, और जब तक 30 तादाद ना लिखी जाए उसकी मंजूरी हाई स्कूल की नहीं हो सकती। वो कागजात मैंने मलिक साहब आपके दफ्तर में जमा करवा दिए हैं, आपने सेक्रेटरी एजुकेशन से बात करनी थी और उसको लेटर लिखकर, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम आपका गर्ल्स स्कूल शिनका का जो है उसको हाई स्कूल में अपग्रेड करवा देंगे। बाकी ये जो फंड है कब्रिस्तान के नाले के लिए, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि शिनका की एक ज़रूरत है, ये नाला जब बन जाएगा तो इसके पानी की निकासी के लिए वही जो पुराना हमने, जिसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं, मोटरवे की साइड के ऊपर जो नाला बनना है, उस पर आपने चेयरमैन एनएचए को लिखा हुआ है, कोरोना की वजह से तकरीबन 9 महीने हो गए हैं कि कराची से हाइड्रोलिक सर्वे के लिए टीम नहीं आ रही। जब ये कोरोना का कुछ मसला हल होगा, सर्वे के लिए टीम आएगी, उसके बाद ये एस्टीमेट दिया जाएगा और उसके बाद फर्दर मंजूरी आपने करवानी है इसकी। बाकी सब दोस्तों का शुक्रिया और मलिक साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि यहाँ तशरीफ लाए और आज फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह कर दिया, बहुत मेहरबानी। जज़ा खैर भी अता फरमावे, मजीद सारे मिल जुल के शिनके ने फलाह से काम करने की तौफीक अता फरमावे, और मैं गुजारिश करना मलिक साहब ने कि वाकई आपने कुछ ज़रूरत पेश कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों भराओ बुजुर्गो अस्सलाम वालेकुम। आज तुहाडे कोल इत्थे शिनका आके बड़ी माँ खुशी हो रही है, क्योंकि शिनका वह ग्रह है जिस तरह आई साहब भी मेरे तो पहले आख्या है कि इना जदों भी माँ लोड़ पई है शिनका हमेशा मेरे आसे हाजिर रहा है और हमेशा इतों असा जिता के भेजे है और भारी अक्सरीयत के नाल जिता के भेजे है। इस वास्ते जो फिल्टर प्लांट लग रहे थे तो मेरी ख्वाहिश थी कि शिनका भी फिल्टर प्लांट लगे, और मां बड़ी खुशी हुई है कि तुसी बड़ी अच्छी जगह चुनी है फिल्टर प्लांट आसे, बिल्कुल मेन रोड उत्ते और लोगों आसानी होती इतने पानी साफ पानी और ठंडा पानी कहने की, और ये भी मां खुशी हुई है कि तुसी एक वेलफेयर सोसाइटी ऑलरेडी बढ़ाई पी है जिहड़ा कि इस तरह चलाने वास्ते कोई ज़्यादा खर्चा नहीं होना, 3-4 हज़ार रुपये महीने का खर्चा होना, लेकिन उस वास्ते भी ना हो तो फिर वो कम बह पाना, तो उस वास्ते तुम सारे मिलजुल के ऐसा चला सकते हो, और इंशाल्लाह ये पानी असं मुफ्त देने पे हैं और मुफ्त मिलसी ताकि लोगों और खसूसन साडे बच्चों जिन्हें बीमारियां अजकल लगदी पीने पूरे साडे इलाके च, मैं प्रोजेक्ट इस वास्ते शुरू किया है कि ओवरसीज वाले मैं दसा जी कि तुहाडे इलाके च लोगों जरकान होना पे है, उन्हें पता भी नहीं है तो जरकान होना पे है, क्योंकि जो ओवरसीज वाले को बहने चेक कराने तो मेडिकल करने कि बाहर बहना तो मेडिकल करने हैं तो मेडिकल करो तो बिचों जरकान निकल आना है, और ज़्यादातर जरकान इस एरिया से निकलना पे है।
इस वास्ते साफ पानी अजकल एक जरूरत है और उस वास्ते थोड़ा ही इंशाल्लाह फिल्टर प्लांट सदका जा रहा भी है और अल्लाह ताला सा कबूल करे और तुसा सारे बड़ी मुबारक हो इस फिल्टर प्लांट की। बाकी इंशाल्लाह जेड़े काम तुसी दसे ने उन्हें सारे से भी असी कोशिश करने पे हाई साहब साढ़े कोआर्डिनेटर भी ने ते इना सारे कामों का दसा लेकिन मैं बैठा सोच रहा कि वो सारे कामों का कह रहे हैं कि हो जाएगा ती हो जाएगा अला काम तो नहीं ढाई साल हो गए उनको करके विखाइए ना उन्होंने तो मैं दसो किसा डंडा देना तो डंडा दे के काम कराइए असी ताकि ये जल्दी काम हो स्कूल का सड़क का जोड़ा भी काम है इंशाला थोड़ा जहा तवजो दसा तो अल्लाह कर सी थोड़ा काम होवे सी ते साडा मकसद है कि तुहाडी दुआवां हासिल कर सकां ये साडी सियासत का मकसद है कि तुहाडी दुआवां भी हासिल कर सकां और तुहाडी खिदमत कर सकां जिस तरह भी हो सकती है और तुहाडी जिंदगी किस तरीके नाल आसान कर सकां। इत्थे सलीम खान गल की मेरे तो पहले कि असी वोटा दित्तियां बिल्कुल वोटा दित्तियां ही और शीनके ग्रां मैं समझना जुट करके वोटा दित्तियां ही लेकिन बदकिस्मती खाली शीनके च नहीं पूरे अटक जिले की है कि जिस वोटा दित्तियां बेवफा निकलिया उस बेवफाई खान साहब नाल भी की अपनी पार्टी नाल भी की मैं समझ अपने अपने नाल भी बेवफाई कर गया क्योंकि उस अल्लाह ताला इज्जत दे दी है और झोली च रख के खान साहब की वोटर कहन के उस त्रै सीटा मिल गई हैं लेकिन उसको इज्जत सामी नहीं गई। इज्जत सामना भी बड़ा मुश्किल काम होना है कि अल्लाह ताला जिम्मेवारी दे देवे इज्जत दे दे तो सामना पैना है सामना आदमी ता है कि अपने आप समझे तकबर ना आने दिमाग तकबर ना आवे कि मैं बड़ी शह बन गया सब कुछ अल्लाह ताला दे मिंजाने बोलना है तो जिहड़ा रब देना चाह भी गिना वापस तो इस वास्ते जिहड़ी उहदी कहानी उह ते हुण पूरे पाकिस्तान वास्ते एक इबरत दा निशान है सियासत विच लोग वेख के एक दूजे मिसाला दे देण कि इह काम ना होवे अल्लाह करे साडे नाल तो इस वास्ते बदकिस्मती जरूर है लेकिन असी उस कमियां पूरा कर सां और इंशाल्लाह तुहाडे काम नहीं रुकण लगे अल्लाह दे फज़ल नाल। बाकी इमरान खान इस कौम की तकदीर बदलना पिया है ये थोड़ा टाइम साडा मुश्किल जरूर गुजरा है लेकिन अल्लाह के फजल नाल हुण काम सारे पटरी से पै गए हैं और अल्लाह के फजल नाल इमरान खान वो सियासत करना पे जिहड़ा इस पाकिस्तान 70 साल पहले होनी चाहिए थी वो सियासत कि चोरा डाकुआ कट के बाहर सुटो तो उन्हें तो की काम है सियासत वो चोर डाकू जेडे के वोटा मुल्क लुट के खा गए ने और कभी एक दी वारी कभी दूजे दी वारी एक नारा बढ़ाया पै गए जी खाओ पियो तो फुटो ये भी नारा बड़ा पै ये भी बड़ा पै जी के असी खाने से आवा लेकिन लाने भी आवा सुने नारे तो इंशाला हूँ खान साहब आके पहली बारी वो नारा लाया जेड़ा पाकिस्तान लगना चाहता सी कि ना खाने तो ना खान देसा इंशाला और उस करके विखाया कि अपनी सीट उस दाव से लाया पे है किसी ब्लैक मेले के नहीं आना पाया कि रोज एन आर ओ मंगने खान को कि जी साढ़े को बह के मुख पका करो कोई फलाने इलेक्शन आसान हो सी फलाना थोड़ा वो आखना जी मैं इन्हें चोरा नहीं छटना चाहे मैं वजीर आजम की सीट कुर्बान करनी पवे इन्हें चोरा डाकुआ मैं राह विखासा इन्हें इंशाला डक के मैं पाकिस्तान विखासा कि सियासत खत्म हो गई हो इसी वास्ते असी खान साहब के नाल हाँ उस नाल खलोते पे हाँ और ये जो तुहाडे काम ने इंशाला साढ़े जिम्मे ने और मैं भी समझना जिस तरह मैं तुहानू पहले भी आख्या हुण वेला आ गया है कि असी इन अफसर भी डंडा देवा पूरा कि क्यों नहीं काम करने पे इंशाला तुसी वेखसो ये इंशाला असी तुहाडे सारे काम करा सां अल्लाह दे फजल नाल और असी तुहाडा सिर्फ यही तुहाडे कोल सिर्फ दुआवां चाहीदियां ने कि तुसी दिल तो दुआ कर सो तो इंशाला अल्लाह ताला हर चीज़ बरकत पाना रहे तो इन्हें लफ्जों नाल तुहाडा बहुत शुक्रिया बड़ी मेहरबानी शीनके वालियां दी ते मिल के जरा अपने नवे पाकिस्तान वास्ते एक नारा मार सो पाकिस्तान बड़ी मेहरबानी दुआ करने फिर जेड़े मसाइल होने बाद इंशाल्लाह اللهم حبب الينا الايمان اللهم زينه في قلوبنا اللهم كره الينا الكفر والفسوق والعصيان اے اللہ اخلاص اور تقوی نصیب فرما اے اللہ مل جل کے سارے مسائل حل کرنے توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وایا تھا
हेल्थ कार्ड मिलेगा कि नहीं तुम्हें? हेल्थ कार्ड इंशाल्लाह। मैं दसना चाहना तुहानू कि इंशाल्लाह हेल्थ कार्ड असी कोशिश करने पे कि हेल्थ कार्ड जिस तरह केपी च होया इस तरह अटक पहला जिला हो जिथे तुहाडे कोल हेल्थ कार्ड की लोड़ ही ना हो, आई डी कार्ड हो, हर बंदे को हेल्थ कार्ड हो। और इंशाल्लाह मैं उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस साल के अखीर तक उसी कार्ड गिनसा तुहानू भी मिल सी। ग्रह ने जितने हजरात उन चाय ने इंतजाम हो पीछे चार दीवारी ने अंदर सारे हजरात उठे चले वो चाय पी गो तो वैसे चाह पकी वैसे ज़्यादा वैसी अगर कोई ना चाह वन की पी गो मेहमान आए चार थोड़ी थोड़ी जगह दे थोड़े पीछे हो पीछे थोड़े पीछे हो थोड़ा दूसरा का मेहमान आ दे उस जगह दो प्लेट मंगा के धन्यवाद बस इधर आ रहे हैं हजरत वो देते हैं इधर यार तू चाह पाओ ना यार यहाँ से ਸਾਡਾ ਸਾਡਾ ਸਾਡਾ
मलिक साहब फोन भी करवा लेंगे किधर कहीं सिर्फ फोन नहीं देते लेटर है कॉल लेटर था वो आवंत तक कॉल लेटर उन्होंने कट कट सो कॉल लेटर ये कॉल लेटर असी ना फिर दे वो वाला तो साडा याद है जिने ठोकर है नहीं ना उन सारीया लाओ ਸਰਵੇ ਕਰਾਇਆ ਹੋਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੈਸੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸੈਂਟਰ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਜਮਾ ਬਣਾਉਣਾ ਪਿਆ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹਟ ਸੀ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਰ